हेलो गाइस, मैं आज आ गया हूँ और एक नई वीडियो के साथ। ये देखते हैं फोनटेक का एक कीबोर्ड है। इसका प्राइस सिर्फ 199 है। इसका टाइपिंग एक्सपीरियंस भी बहुत अच्छा है। टोटल 104 की मिल जाता है। यहाँ पे 3 इंडिकेटर आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। ये बहुत अच्छा क्वालिटी का है। इसका वायर भी बहुत अच्छा क्वालिटी का है। ये आप देख सकते हो। मैं इसको 2 साल से यूज़ कर रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा। आप लोग देख सकते हैं। टाइपिंग एक्सपीरियंस भी बहुत अच्छा है। यहाँ पे फोनटेक का आपको ब्रांडिंग मिल जाता है। पीछे की साइड भी स्क्रू से है। यहाँ पे 2 आपको टाइपिंग अच्छे से करने के लिए 2 स्टैंड भी मिल जाते हैं, देख सकते हो आप।